चलती ट्रेन में अंधाधुंध फायरिंग, एएसआई समेत यात्रियों की गई जान। जाने क्या है पूरा मामला। महाराष्ट्र के पालघर में दौड़ती हुई जयपुर एक्सप्रेस ट्रेन में ताबड़तोड़ फायरिंग की बड़ी घटना हुई है। फायरिंग में 4 लोगों की गोली लगने से जान चली गई है। जान गंवाने वाले लोगों में एक एएसआई और 3 यात्री शामिल है। हालांकि फायरिंग की वजह का अभी तक पता नहीं चला है। घटना की बात करें तो घटना आज यानी कि 31 जुलाई सुबह करीब 5 बजे की है। फायरिंग पालघर और मुंबई के बीच दहिसर में हुई। गोली चलाने वाले पुलिस सिपाही को मीरा रोड के नजदीक पकड़ लिया गया है। बताया जा रहा है कि आरोपी कांस्टेबल मानसिक तनाव से ग्रस्त था। ट्रेन की बात करें तो यह ट्रेन जयपुर से मुंबई आ रही थी। मुंबई की बात करें तो महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई से पालघर की दूरी करीब 100 किलोमीटर है। पुलिस ने आरोपी को हिरासत में ले लिया है। हालांकि यह जानकारी अभी तक नहीं मिली है कि आखिरकार कांस्टेबल की तरफ से यह कदम क्यों उठाया गया। पूरी घटना के बारे में पश्चिमी रेलवे का बयान भी सामने आया है। पश्चिमी रेलवे के मुताबिक पालघर स्टेशन पार करने के बाद एक आरपीएफ कांस्टेबल ने चलती जयपुर एक्सप्रेस ट्रेन के अंदर गोलाबारी शुरू कर दी। उसने एक आरपीएफ एएसआई और साथ ही 3 यात्रियों को गोली मार दी। दहिसर स्टेशन के पास वह ट्रेन से बाहर भी कूद गया। जीआरपी मुंबई के जवानों ने कांस्टेबल, जिसका नाम चेतन है, उसका पीछा कर उसे पकड़ लिया। आरोपी सिपाही को हथियार समेत हिरासत में लिया गया है। साथ ही इस वक्त वह मुंबई और साथ ही पुलिस के अंडर है। बहरहाल इस मामले को लेकर मुंबई के डीआरएम नीरज वर्मा का भी बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि सुबह 5 बजे ये खबर मिली कि ट्रेन के अंदर ये बड़ा हादसा हो गया है। ऐसे में जैसे ही ट्रेन स्टेशन पर पहुंची, हमारे तुरंत सभी अधिकारी वहां पहुंचे और लोगों को अस्पताल में भर्ती कराया गया। इसके साथ ही उन्होंने ये भी जानकारी दी कि जान गंवाने वाले यात्रियों को मदद भी की जाएगी। सुनिए मुंबई के डीआरएम नीरज वर्मा ने क्या कुछ कहा। अभी हमें सुबह 6 बजे पता चला है कि हमारे एक आरपीएफ के कांस्टेबल जो इस ट्रेन की एस्कॉर्टिंग ड्यूटी में थे, उनकी तरफ से गोलियां चली हैं, जो हमें अभी खबर आई है। उसमें 4 लोगों की इंजरी की खबर आई है। पीपल हु हैव बीन शॉट, वन ऑफ देम इज एन आरपीएफ एएसआई और बाकी 3 और लोग हैं। इन लोगों का मेडिकल अटेंशन जो है मेडिकल शताब्दी हॉस्पिटल में बोरीवली में जैसे ही ट्रेन पहुंची है, उन लोगों को लेकर जाया गया है। वहां पे हमारे रेलवे के अधिकारी भी तुरंत स्पॉट पे पहुंच गए थे और वो अवेलेबल हैं और वो साथ में गए हैं और उन लोगों को जो भी मेडिकल और पुलिस सहायता एक्सटेंड किया जा सकता है वो किया जा रहा है। उनके परिवारजनों को भी कांटेक्ट किया जा रहा है और उनसे उनको जो एक्सग्रेशिया का अमाउंट है वो भी पहुंचाया। वहीं पुलिस के बयान के मुताबिक 31 जुलाई 2023 को सुबह 5:23 पर ट्रेन संख्या 12-956 जयपुर एक्सप्रेस में सूचना मिली कि ट्रेन के डब्बे B5 में गोली चली है। पता चला कि एस्कॉर्ट ड्यूटी में कांस्टेबल चेतन ने एस्कॉर्ट प्रभारी एएसआई टीकाराम पर गोली चलाई है। ट्रेन बोरीवली स्टेशन पर पहुंच गई है और अग्रिम सूचना के अनुसार एएसआई के अलावा 3 नागरिकों के हताहत होने की सूचना भी मिली है। सीनियर डीएसी बीसीटी साइट पर आ रहे हैं। उक्त सिपाही को पकड़ लिया गया है। डीसीपी नॉर्थ जीआरपी को भी सूचना दे दी गई है और इस मामले को लेकर अब विस्तृत रिपोर्ट का भी इंतजार किया जा रहा है। ऐसे में जयपुर एक्सप्रेस में हुई इस बड़ी घटना को लेकर आखिरकार क्या कुछ कारण है, ये जानने की कोशिश की जा रही है। कांस्टेबल को गिरफ्तार कर लिया गया है। ऐसे में जल्द ही कांस्टेबल से पूछताछ के बाद पूरे मामले की रिपोर्ट सामने आएगी। इस खबर पर हमारी नजरें हैं, आप बने रहिए हमारे साथ। फिलहाल इतना ही। आप तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए वन इंडिया। नमस्कार।